हेलो, दिस इज शेफ विकी रत्नानी एंड वेलकम टू शेफ कोड। आज की डिश घोटाला घोटाला घोटाला। अंडा घोटाला, आई मीन वन ऑफ द बेस्ट डिशेस फॉर मी। ब्रेकफास्ट, लंच, शाम को, रात को, वेरी वेरी लेट, वेरी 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 ऑल्सो लेट। तो इट्स बेसिकली trilogy, just something trio of eggs, boiled eggs, fried eggs and one really nice beautiful electrifying bhurji. उसके साथ बटर पाव, फरसान, मूवी, लागर, नाइट इज सॉर्टेड। ओके, तो पहले हम थोड़े अनियन स्लाइस कर देते हैं। सो you can make this in butter, you can make it in ghee, or you can make it in this very light olive oil which I'm using. Let's start cooking. तो पहले jeera, some nice cumin seeds to fry, chilies, लहसुन, garlic. Okay, base ready. Okay. उसके बाद हम डालेंगे प्याज। अभी हम इसमें डालने वाले हैं हमारे मसाले। धनिया, सॉरी, हल्दी, जीरा पाउडर, रेड चिली पाउडर और विकी का पाव भाजी मसाला, टॉप क्लास। इसको अभी हम अच्छी तरह भूनेंगे। हल्का सा नमक। ओके, तो अभी हम इसमें हमारे टमाटर, अभी इसको हम कवर कर दें। लेट दिस कुक। इन द मीनवाइल let's crack our eggs. Three eggs for my ghotala. Lovely. Set. अभी हम हल्का सा, थोड़ा सा, little bit of water. Outstanding. और फिर उसको थोड़ा सा मैश करेंगे। थोड़ा सा बटर। ओके, जस्ट a little bit of butter in this. थोड़ा सा नमक, a little bit of lemon juice. Beautiful. धनिया डाल दिया हमने इसमें। वाह, मजा आ गया। मिक्सचर रेडी। नेक्स्ट, एग्स। नाइस, ब्यूटिफुल। अब मिक्सिंग। और इसमें अभी हम बनाएंगे हमारे फ्राइड एग्स। ओके, दैट्स द घोटाला पार्ट 2। नाइस। इसमें हम डालेंगे थोड़ा सा बटर भी। फर्स्ट क्लास।
bit of salt, थोड़ा सा धनिया इसमें, फर्स्ट क्लास बॉस। तो पहले हम डालेंगे इसमें घोटाला, उसके ऊपर हम डालेंगे हमारे फ्राइड एग्स, और फिर इसके साथ और फिर हम, ये मेरा वर्जन है, इस पे हम डालेंगे थोड़ा सा फरसान, थोड़ा सा धनिया डालेंगे इसमें, ब्यूटीफुल। तो हमारा मिडनाइट स्नैक, हमारा ब्रंच, हमारा लंच, हमारा सा मिडनाइट मंचीज, गेम फूड, रात पाली का खाना रेडी। I'm sure you're going to like it. Subscribe, like, share, comment, cook, and let me know. Until then, stay safe.